रश्मि रथी में आपने सुना होगा भगवान श्री कृष्ण शांति दूत बनकर के हस्तिनापुर आते हैं और दुर्योधन को प्रस्ताव देते हैं कि केवल 5 गांव दे दो, युद्ध की कोई आवश्यकता ही नहीं है। लेकिन अहंकार में आकर के दुर्योधन ने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। अब तो युद्ध निश्चित हो चुका था क्योंकि श्री कृष्ण निराश होकर के वापस लौट रहे थे। उन्हें विदा करने के लिए उनके साथ कोसों दूर कर्ण आते हैं और श्री कृष्ण कर्ण से कहते हैं कि इस संसार को प्रलयनकारी युद्ध से बचाना अब सिर्फ तुम्हारे हाथों में है। दुर्योधन तुम्हारे ही बल पर युद्ध लड़ने वाला है। यदि तुम उसका साथ छोड़ करके तुम अपने वास्तविक परिवार के साथ आ जाओ तो दुर्योधन की हिम्मत खत्म हो जाएगी और वह युद्ध का विचार त्याग देगा। वास्तविक परिवार मां कुंती और भाई पांडव। कौरवों के लिए तुम सिर्फ योद्धा हो लेकिन पांडवों के लिए तुम बड़े भाई। इस प्रस्ताव के जवाब में कर्ण जो उत्तर देता है वो आपकी आत्मा को भी थर्रा देगा। दिनकर जी ने रश्मि रथी का यह अंश लिखने के लिए कलम को सिहाई में नहीं आंसुओं को डुबोए होंगे। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर के ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की तेरी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाथ, अब कोई नहीं शेष उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ नहीं, विष व्यंग को सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, वह कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती का मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो, अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोधूं कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा जब रण में काल प्रकट होगा। बाहर सोनित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन विसन बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस और धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ यदि एक बात तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा तो क्यों वो रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुक्षी का प्रथम लाल। बन सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सर चाप उठाए 8 प्रहार, पांडव से लड़ने को तैयार। मां का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, पर कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, पर कहा मान अब मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, जहां है 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तो ही तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद रीन भीम पहनाएगा, धर्मा चिप चंवर डुलाएगा। पहरे पर 5 प्रहर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पंचाली पान खिलाएगी। क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद कृत समग्र जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती न फूले समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, क्रूराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। क्रूराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझे दे दे। कौरव को तज रन रोक सके, भूखा हर भाग भावी सोख सके। सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर मैं वही कथा, भोग चुका हूं मैं गलनी व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन मन यह सोचा करता हूं। कैसी होगी वह मां कराल, निज मन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मांस 10 जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर जगाती है। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पे ना कुछ अधिक कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने किया मेरा जनन।
वो नहीं नारी कुल पाली थी, सर्पिनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका हिय था, सुत से बढ़कर समाज उसको प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पैर भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भाव मुझ पे तनी रही। कन्या वो रही अप्रीनीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कहकर शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तो तब भी कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रहे थे दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई प्रथा। छिपकर भी सुधी ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पाप पांच तनय फूली फूली, दिन रात बड़ी सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वो साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, कैसे मैं पुण्य पवित्र हुआ। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता है हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित ना स्नेह दर्शाता था, विश्व व्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वंग लगा करके, अंचल के तने छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भर करके तारना ताप लेती थी। राधा को छोड़ भजूं किसको, जननी है वो तजूं किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। फूलों में मैं था पड़ा, पा किसका इसने हुआ मैं बड़ा। इसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज का क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म दिया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सहोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझको उठा करके, सामने जगत को ला करके, कर्तव्य क्या क्या ना किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। मैं ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते यह सत्य सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोरूंगा, केशव मैं उसे ना छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर है अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने यह महासमर। पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य स्वयं उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रलय। संसार मुझको धिक्कारेगा, मन में वो यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डरकर ही अर्जुन ने यह अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्यागशील जप तप योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे हैं आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित हम, क्यों युद्ध के लिए होते सज्जित हम। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न जाते कभी वन। लेकिन नौका तट छोड़ चली, पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी का धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्मराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा करके चल सकूं तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना ना नाम जो ले सकते, परिचय ना तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर न चलता पुरखों का धैर्य।
अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न उसे अपनाते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या? रण में कुरपति का विजय चरण, या पार्थ के हाथों कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही गति मेरी है, तीसरी ना कोई मति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा करवाता है, आप खुद नहीं कर जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने, उस पर न बार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या फिर स्वयं आप कर जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तौल सकता है धन। धरती की तो क्या ही विसात, अगर आ जाए वैकुंठ भी हाथ। उसको भी न्योछावर कर दूं, कुरपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए सकुंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि चले ब्रज दुर्योधन पर, तो ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या फिर पाएगा कुरुराज्य ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज्य चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको नहीं आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी छू न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी भी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरित निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पता क्या नरकर प्राप्त विभव। पर वह भी यही गवाना है, कुछ नहीं साथ लेकर जाना है। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन को भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय को देते हैं। प्रसादों के कनकाल शिखर होते हैं कबूतरों के घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर न कभी सोता है। रहता वो कहीं पहाड़ों में, सोलों की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप छीन। सत्ता कृत मणिमय आसन, होता मनुष्य का तेज हरण। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतर अंधर में जिए बिना। वो पुरुष नहीं कहला सकता, विद्वानों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझा बातों में, पीते वो 100 बार प्रपातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भोजन अयन जिनका। वो ही फणिबंद छुराते हैं, धरती का हृदय जुराते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षी राज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी क्षण उसे छोड़। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रन खेत पाटना है, मुझको अहिसाब काटना है। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घर्राता है। रह रह कर भुजा फरकती है, बिजली सी नसें करकती है। चाहता तुरंत मैं कूद परूं, जीतूं या समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब सरे ना दीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत छिड़ जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन मेरी, जन्म कथा यह गोपनीय है। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो वैसे छिपा रहिए। वो इसे यदि जान जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी ना उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे दूंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से ना घुटे वो पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, रण में ही अब दर्शन होंगे, सर से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राघव उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सत्यवार धन्य तुझसा, कोई न मित्र अनन्य। कुरपति का ही नहीं प्राण, नभता भूषण महान।